जिसको सर्दी खांसी जुकाम बुखार या कोई भी ऐसी समस्या है। कई लोग मेरे को शिकायत करते हैं कि मैं पंचतुलसी पी रहा हूँ फिर भी मेरी सर्दी खांसी जा नहीं रही। तो यदि स्टार्ट हो गई है आपको, वैसे तो आप डेली पीजिए सुबह जब आप उठते हैं। जिसको सर्दी खांसी जुकाम हो गई है, आप दिन भर में जो पानी पी रहे हैं आप इसी का पानी पीजिए। हर गिलास जो है 2 से 4 बूंद आप डाल के इसी का पानी पीजिए। और ज़्यादा दिक्कत है तो S5 आप लेके सो जाइए, आपको शानदार सोल्यूशन आपको मिलेगा।